स्वराज कंपनी की 3 ऐसी ट्रैक्टर्स जो बहुत ज्यादा ही पावरफुल है और इन ट्रैक्टर्स पर अगर आप काम करोगे तो आपको घंटों का काम मिनटों का लगेगा। और इसमें से लास्ट वाले ट्रैक्टर को तो भूल के भी मिस मत करना, क्योंकि उसी ट्रैक्टर पर हमारे नीचू देसवाल भाई हम सबको छोड़कर चले गए। तो सबसे पहले आती है स्वराज 744 XT। अगर आप भी फार्मिंग के लिए एक अच्छी पावरफुल ट्रैक्टर लेना चाहते हो तो इस ट्रैक्टर को आंख बंद करके ले लो, क्योंकि इसमें आपको 3136 सीसी का पावरफुल डीजल इंजन मिलता है जो 48 HP के साथ आती है। दूसरी ट्रैक्टर है स्वराज 963, जिसमें आपको 3478 सीसी का दमदार इंजन मिलता है जो 60 HP की पावर जनरेट करता है। अब लास्ट वाले ट्रैक्टर को जानने से पहले अगर आप भी एक कट्टर हिंदू है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अभी कर और कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिखें। अब सबसे आखिरी ट्रैक्टर है स्वराज 855। देखो इस ट्रैक्टर का पावर के मामले में कोई भी जवाब नहीं है, लेकिन इसी मनहूस ट्रैक्टर ने निशु भाई की जान ले ली।